आज हम रोजमर्रा बोले जाने वाले शब्दों की इंग्लिश जानेंगे। आइए। खर्राटे भरना, स्नोर। द मैन इज स्नोरिंग। ये आदमी खर्राटे ले रहा है। द मैन इज स्नोरिंग। चक्कर आना, फीलिंग गिडी और फीलिंग डिजी। आई एम फीलिंग डिजी या आई एम फीलिंग गिडी। चक्कर आना। चुटकी बजाना, स्नैप द फिंगर्स। आई एम स्नैपिंग माई फिंगर्स। मैं चुटकी